एक कुत्ते ने महाबली हनुमान जी को युद्ध में कैसे हरा दिया और हनुमान जी उसे कुत्ते से क्यों नहीं जीत पा रहे थे। दोस्तों, हनुमान जी किसी कारण से पाताल लोक गए थे, जहां पर उन्हें एक कुत्ता मिला। उस कुत्ते को ब्रह्मा जी से ऐसा वरदान प्राप्त था कि उसके शरीर पर किया गया हर एक प्रहार असफल हो जाएगा। इसलिए हनुमान जी चाहकर भी उस कुत्ते को मार नहीं पा रहे थे। तब हनुमान जी को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि तभी वहां पर एक लोमड़ी आती है। उसे देखकर वह कुत्ता कहता है कि यह लोमड़ी मेरी ही दासी है। तब हनुमान जी कहते हैं कि यह लोमड़ी तुम्हारी दासी नहीं है, बल्कि यह स्वयं नारायण है और ये तुम्हारे अंत के लिए आए हैं। इसके बाद हनुमान जी उस कुत्ते के साथ युद्ध करते हैं। जब वह कुत्ता युद्ध में हारने लगता है तो वह भागने लगता है। तब हनुमान जी अपना विशाल रूप धारण करते हैं और उस कुत्ते को पकड़कर लोमड़ी के मुंह में फेंक देते हैं। इसके बाद भगवान विष्णु उस लोमड़ी का वध कर देते हैं। तो दोस्तों, सब्सक्राइब जरूर